अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, पिछले दिनों मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें होंडा CD70 मोटरसाइकिल के अगले शाक में ठक ठक की आवाज़ के बारे में बताया था। तो एक और मैंने तजर्बा किया है, कामयाब तजर्बा, इस वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ बताऊँगा। तो ये दोस्तों मोटरसाइकिल जो होंडा CD70 19 मॉडल है, उसके शाक जो है वो हमने खोल कर इसको मुकम्मल जो है सफाई कर ली है। अब हम इनमें सील वगैरह फ़िट करेंगे और आपको वो तरीक़ाकार मैं अभी आगे चलकर बताऊंगा कि आप जो है अगर आपने मेरी पिछली वाली वीडियो देखकर भी आपके मोटरसाइकिल के जो आवाज़ है वो ठक ठक की आवाज़ नहीं जा रही तो उसकी क्या वजह हो सकती है, वो इस वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ बताऊँगा। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, वीडियो को आपने एंड तक देखना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आप देख सकते हैं कि हमने इसमें पहले सील वगैरह लगाई हैं और उसके बाद अभी हम यहाँ पर ये आपको पंप नज़र आ रहा है। इस पंप के ऊपर आपको क्या करना है कि आपको धागा जो है वो लपेटना है, क्योंकि इसके ऊपर जो आपको रिंग नज़र आ रहा है उस रिंग लूज़ हो जाए तो भी ठक ठक की आवाज़ आती है। ठीक है, ये एक हैरत अंगेज़ नुक्स है। ठीक है, जिसके ऊपर ज़हन मुतमिन नहीं होता कि ये भी फ़ॉल्ट हो सकता है, लेकिन ये फ़ॉल्ट है। और इसके बाद आपने यहाँ पर अभी इसका जो है फ़ॉल्ट वो क्लियर हुआ नहीं है, अपने वीडियो को स्किप नहीं करना, एंड तक देखना है। इसके बाद हम जो इसमें ऑयल डालना है उसकी मिकदार, उसमें क्या क्या चीज़ मिक्स करनी है, किस तरीके से कितना डालना है कितना नहीं डालना, वो अभी आगे चलकर हम आपको बताएंगे। ठीक है, वीडियो सिर्फ यहाँ पर जो है वो ये जुगाड़ ख़त्म नहीं हो जाता। ठीक है, आगे जो है मज़ीद चलकर जो है आपको मुकम्मल जो है शाख के बारे में मालूमात मिलेगी कि जो अगले शाख की ठक ठक आवाज़ है वो किस तरीके से ख़त्म होती है। अमूमन आम तौर पर जो कारीगर होते हैं वो जो ये सफ़ेद रंग का जो ओरिंग होता है इसको निकाल फेंकते हैं, लेकिन ये एक चीज़ ज़हन में रखें, इसकी वजह से प्रेशर बनता है, इसकी वजह से जो है इंजन ऑयल जो है वो ऊपर जो है रॉड में सर्कुल नहीं करता। ठीक है, रॉड जो पंप होता है, रॉड होता है जिसके ऊपर ये जो रिंग होता है, ठीक है, ये पंप होता है, इसके अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं। उन सुराख के ज़रिए अगर ऑयल रॉड में आएगा तो ही ठक ठक की आवाज़ जो है वो ख़त्म होगी। यहाँ पर आपको बात तो मेरी समझ में आ चुकी होगी कि अगर उन सुराखों के ज़रिए ऑयल पंप के अंदर रॉड के अंदर आएगा तो ही आवाज़ ठक ठक की ख़त्म होगी। अगर इस ओरिंग के साइडों से ऑयल रॉड के अंदर जाएगा तो आपकी जो ठक ठक की आवाज़ है वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। ये मैंने तजर्बा किया है। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं एक एक चीज़ को देखूं और किस तरीके से उसके क्या क्या फ़ॉल्ट कौन कौन से फ़ॉल्ट जो है किस तरीके से हल हो सकते हैं, मैं इस वीडियो में मुकम्मल आपको बता सकूँ। ठीक है, तो शाख की जो फिटिंग का तरीक़ाकार है वो आपके सामने है, आप देख सकते हैं। शाख के जो है कारीगर जो होते हैं उनको तो आसानी है, तो हमने तरीक़ाकार इसलिए बताया है कि जो अगर कोई भी शख्स होता है ना, जब आप एतवार वाले दिन आपको छुट्टी होती है, आप कहते हैं कि हम अपने मोटरसाइकिल के जो अगले शाख हैं उनकी कोई भी मसला है मतलब उनको हल कर लें, खोल कर लें। तो हमारी वीडियो में मेरा मकसद वीडियो बनाने का यही होता है कि आपको मुकम्मल जो है तफसील के साथ आपको बताया जा सके, ताकि जो घर में लोग काम करते हैं अपने मोटरसाइकिल का खुद करते हैं उनको आसानी हो। कारीगर के लिए तो बहुत ही आसान है खोलना और फिट करना, लेकिन जो फ़ॉल्ट होता है, मेन फ़ॉल्ट होता है, उसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर आपको मिकदार जो है ऑयल की उसका बताएंगे। सबसे पहले हमने एक ढक्कन डीज़ल डाला है और उसके बाद हम यहाँ पर ऑयल के यहाँ पर एक ढक्कन और अब दूसरा, अब तीसरा। जी हाँ दोस्तों, ये अब तीसरा डाल दिया हमने। ये देखें, 3 ढक्कन आपने ऑयल के डालने हैं और 1 ढक्कन आपने डीज़ल का डालना है और इसको करना है अच्छी तरह से मिक्स। आपने इससे ज़्यादा इसके ऑयल की मिकदार आपने नहीं रखनी। जो पतला ऑयल होगा उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि जो मोटा ऑयल होता है उसके बारे में भी बताता हूँ और पतले के बारे में बताता हूँ। और सबसे पहले मैं आपको मोटा जो ऑयल होता है वो जब पंप के अंदर बारीक सुराख होते हैं उनमें से उसको जल्दी निकलना जो होता है, क्योंकि एकदम जंप लगता है, उसको जल्दी निकलना थोड़ा सा जो है वक्त लग जाता है। ठीक है, और कंपनी वाले भी आपने चीज़ नोट करनी है कि पतला ही ऑयल इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, आजकल के जो मोटरसाइकिल हैं उनमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा जो है परेशान कुन कर रही है। 1 to 5 जो है उसका भी जो किसी वक्त मैं वीडियो में बनाऊंगा, और उसमें भी ऑयल की जो मिकदार है वो 70 वाली भी तो बिल्कुल नहीं आपने रखनी।
ठीक है, उसमें भी जो मिकदार है वो भी उसके हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। और 70 के शाख में जो ऑयल की मिकदार है उसका तो आपको अंदाज़ा हो चुका है, आपको पता लग चुका है कि कितना डीज़ल डालना है और कितना ऑयल डालना है। ऑयल आपने हमेशा याद रखना है कि खुला ऑयल लेना है आपने, ठीक है। अगर खुला ऑयल जो है ज़्यादा पतला है तो आपको डीज़ल डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर खुला ऑयल जो है वो मोटा है तो आपने उसमें आधा ढक्कन जो है डीज़ल डाल लेना है, ठीक है। तो बाद औक़ात लोग जो हैं इसमें शाहों में सी ऑयल वगैरह डालते हैं, ग्रीस वगैरह पतले ऑयल में मिक्स करके कई से कई जतन करते हैं। वो सब फ़जूल काम है, वो सब फ़जूल ख़र्च है। वो जो काम है वो आपको करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वो मत किया करें, ठीक है। तो आप अगर इस तरीके से जो तरीका अभी हमने इस वीडियो में आपको दिखाया, इस तरीके से आप काम करेंगे तो इंशाल्लाह आपके मोटरसाइकिल का जो ये प्रॉब्लम है ये हल हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों शॉक कंप्लीट हो चुके हैं। आज की वीडियो बस यहीं तक। अल्लाह हाफिज़।